हल्का सा भी कुछ ठंडा खा लो पी लो तुरंत जुकाम हो जाता है, पता नहीं क्या है यार। भाई लौंग अदरक से कुछ नहीं होता, 50-50 लौंग खा लेता। तो अदरक तो मेरे जेब में ही होगी, एक सेकंड। अबे भाई मुझे तो साल के 12 महीने जुकाम रहता है, पता नहीं क्या दिक्कत। बाबू लगता है डॉक्टर को दिखाना पड़ेगा यार। यार कहीं मैं मर तो नहीं जाऊंगा। अरे भाई ये देखना ये देखना। अबे यार कोरोना थोड़ी है जो भाग रहा, जुकाम ही तो है हल्का सा। अबे भाई मैं नहीं जा पाऊंगा यार, मेरा तबीयत बहुत ज्यादा खराब है भाई। भाई मैं कल गया था दोस्त के शादी में यार, वहाँ पर एक मस्त लड़की दिखी, वो अपना नंबर भी दे रही थी मुझे। अरे यार जुकाम की दवाई भी नहीं मिल रही है। मम्मी कहाँ रखा है यार? तेरी माँ की